नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू जीएस मोटर। तो चलिए आज आपको हम दिखाते हैं हाईवा टिप्पर के जो बोगी पेन वॉश होते हैं उसका काम किस प्रकार किया जाता है और उसमें बैलेंस को किस प्रकार मेंटेन किया जाता है। तो इस साइड पे तो अभी काम चल रहा है, हम आपको दूसरी साइड पर दिखाते हैं जिधर हमने काम कंप्लीट कर दिया है। तो चलिए आपको दूसरी साइड दिखाते हैं। ये देखिए, एक साइड हमने पूरी तरह कंप्लीट कर दी है और इसमें बैलेंस एकदम से मेंटेन कर दिया है। जो पट्टे चेसिस के साथ लगे हुए कमानी के पट्टे को काट रहे थे उससे हमने काफ़ी दूरी बना दी है इसकी। और ड्राइवर साहब का ये भी कहना था कि ये कमानी चेसिस के बोल्ट को भी ख़राब कर रही है। तो हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए, इसका जो बैलेंस है हमने काफ़ी दूर कर दिया है कब चेसिस से। और जो अंदर आपको दिखाते हैं, ये देखिए जो ये बोल्ट है उसको किस प्रकार इस गाड़ी ने ख़राब किया है। इसके जो रकाब है, जो कमानी के पास रकाब होती है वो टच होकर बोल्ट को ख़राब कर दिया है और आगे चलकर ये चेसिस को ख़राब करने वाली थी। लेकिन समय रहते इसका काम भी हो गया है और इसकी दूरी भी बहुत बना दी गई है। इससे फ़ायदा ये हुआ कि अब ये गाड़ी चेसिस को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगी और इसका बैलेंस भी पूरी तरह बराबर हो चुका है। अभी आप देख सकते हैं चेसिस के इसकी दूरी बहुत ज़्यादा कर दी है हमने। तो चलिए आपको दूसरी तरफ भी दिखाते हैं। ये देखिए, दूसरी तरफ काम चल रहा है और दूसरी तरफ से भी बराबर दूरी बना कर रखी हुई है हमने चेसिस और पट्टे की, जो कि अंदर जाके टच ना हो और चेसिस को ख़राब ना करे। और दोस्तों, एक बात का विशेष ध्यान रखें, जब भी आप ग्रीस करवाते हैं तो कृपया जैक लगाकर बोगी को फिर ग्रीस करवाएं। उससे फ़ायदा ये होता है कि ग्रीस पूरे अंदर तक घूम कर चली जाती है और ये काफ़ी ज़्यादा समय के लिए आपके बोगी पिन वॉश ख़राब नहीं होते।